टेक्निकल सहायता के लिए सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें। मेरे प्यारे दोस्तों, ये बिल्कुल फ्री है। जैसे ये नॉर्मल पहले था उससे ज्यादा ही रोशनी है इसकी, कम नहीं है फ्रेंड्स। आप देख लीजिए फ्रेंड्स। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है मनीष और आप देख रहे हैं मनीष टेक गुरु। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में एक कमाल की ट्रिक लेके आया हूं, कैसे आप अपने खराब एलईडी बल्ब को मात्र 10 रुपए में नए जैसा कर सकते हो। जी हाँ फ्रेंड्स, ओनली 10 रुपए में। ठीक है फ्रेंड्स, ये सब कुछ जानेंगे इस वीडियो। और जिन्होंने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज आज चैनल को सब्सक्राइब कर ले और साथ में बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हर वीडियो को नोटिफिकेशन मिलते हो। चलिए फ्रेंड्स, आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख लीजिए मेरे ये दोनों एलईडी बल्ब खराब है। ठीक है फ्रेंड्स, ये मेरे एलईडी बल्ब बिल्कुल वर्क नहीं कर रहे। तो फ्रेंड्स, हमको क्या करना है, सबसे पहले इनका सारा मटेरियल हमको बाहर निकाल लेना है। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं ये सब कुछ निकाल दे रहा हूँ। तो फ्रेंड्स, मैं इसको प्लास की सहायता से निकालता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स यहाँ पर कुछ आपको इस तरीके से इसको खाली कर लेना है। ठीक है फ्रेंड्स, तो मैंने देखिए यहाँ पर इसके ये वायर वगैरह भी निकाल दिए और इस तरीके से मैंने इसको भी निकाल लिया। अब फ्रेंड्स, आपको क्या करना है, मार्केट में जाना है और मार्केट में आपको बोलना है कि एक एलईडी लाइट का पत्ता दे दीजिए, एसी वोल्टेज वाला। फ्रेंड्स, ये एलईडी लाइट का पत्ता डायरेक्ट एसी से चलता है। तो फ्रेंड्स, ये मुझे अपनी लोकल मार्केट में ओनली 10 रुपये का मिला। तो फ्रेंड्स, आशा करता हूँ आपके भी आसपास होगा ये, क्योंकि फ्रेंड्स जब ये यहाँ पर भी आ चुका है, तो फ्रेंड्स मैं आगरा से हूं, तो ये आगरा में आ चुका है तो हर जगह भी आ चुका होगा। फ्रेंड्स, इसकी जो रोशनी है बहुत ही कमाल की रोशनी। फ्रेंड्स, मैंने एक दो बल्ब अपने घर पर रिपेयर किए तो वाकई में मज़ा आ गया। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको कुछ इस तरीके से इस पर लगा लेना है। तो चलिए फ्रेंड्स, मैं ये हीट सीट पेस्ट है तो इसको मैं लगा देता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है, पहले मैं इसके इसमें जो वायर है वायर लगा देता हूँ, फिर इसके साथ में इसके कनेक्शन कर देता हूँ, फिर मैं आपको दिखाता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, अभी मैं एक बल्ब पे ऐसा अप्लाई कर रहा हूँ, क्योंकि फ्रेंड्स दोनों बल्ब पे करूँ तो वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, क्योंकि सेम ही चीज़ है तो मैं एक पे ही आपको करके दिखा देता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, तो फ्रेंड्स यहाँ पर देख लिया मैंने कुछ इस तरीके से इसके वायर कनेक्ट भी कर दिए। देखो, इसके कनेक्शन करना भी बहुत ज़्यादा आसान है, बस 2 कनेक्शन दिए गए, बस लगा दो डायरेक्ट एसी। देखो, इसके अंदर कोई भी सप्लाई वगैरह नहीं है, ओनली डायरेक्ट एसी में। जी हाँ फ्रेंड्स, अब फ्रेंड्स मैं दूसरा ये बल्ब है इसको भी रिपेयर कर देता हूँ, फिर मैं आपको अभी दिखाता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, सभी चीज़ मैं डाल देता हूँ, फिर मैं आपको अभी दिखाता हूँ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पर देख ली मैंने दोनों एलईडी में एसी वोल्ट का पत्ता लगा दिया। ठीक है फ्रेंड्स, इसे एसी वोल्ट का ही पत्ता बोलते हैं। फ्रेंड्स, ऐसी बात नहीं है, ये कमाल की रोशनी देता। मुझे तो ऐसा लगता है ये जो हमारी जो ये प्लेट लगी है इनसे कई ज़्यादा गुना रोशनी देता है। फ्रेंड्स, एकदम झक कर देता है, कमरे को एकदम प्रकाश ही प्रकाश कर देता है। और फ्रेंड्स, इसमें ज़्यादा भी एलईडी लगी हुई है। तो फ्रेंड्स, ये ऐसा लगता है 10-12 वाट का। फ्रेंड्स, मैं वाट पूछना उससे भूल गया था, ये कितने वाट का है। तो फ्रेंड्स, इसकी रोशनी कमाल की। बस फ्रेंड्स, हमको बस इसी तरीके से पैक कर देना है और इसके ये लगा देना है। ठीक है फ्रेंड्स, मैं पैक कर देता हूँ, फिर मैं आपको अभी इसकी रोशनी दिखाता हूँ। ठीक है, एक की मैं खोल के दिखाऊंगा ताकि आपको ऐसा ना लगे फ्रेंड्स मैं कोई फेक वीडियो बना रहा हूँ। फ्रेंड्स, मैं अपने चैनल पर कोई फेक वीडियो नहीं बनाता। एक बार के लिए वीडियो बेशक कम काम करेगी लेकिन वीडियो फेक नहीं होगी फ्रेंड्स, ओरिजिनल वीडियो होगी। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए फ्रेंड्स, इनकी बिना देरी करो इसकी टेस्टिंग करके देखते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, इसकी टेस्टिंग करके देखते हो। फ्रेंड्स, देखो यहाँ पर मैंने ये बल्ब लिया है, 100 वाट वाला जो बल्ब लिया है। तो फ्रेंड्स देखो, मैं इसको पहले आपको जला के दिखा दूँ, क्योंकि फ्रेंड्स आजकल यूट्यूब पे फेक वीडियो बहुत बन रही है। तो आप यहाँ पर देख लीजिए फ्रेंड्स, मैं एक मिनट आपको दिखाता हूँ। ये बल्ब जल रहा है। ठीक है, तो अभी आपको विश्वास हो गया ये एसी वोल्टेज की लाइट है। फ्रेंड्स, मैं कोई फेक वीडियो नहीं बनाता। फ्रेंड्स, मैं कई बार अपने चैनल पर बता चुका हूँ। अब आपको क्या करना है फ्रेंड्स, मैं यहाँ पर आपको ये एलईडी लगा के दिखाता हूँ। ठीक है, आपको कुछ नहीं करना, करना मुझे ही है। ठीक है फ्रेंड्स, अब देखो ये एलईडी बल्ब लगा के आपको दिखाता हूँ, तो आप देख लीजिए इसकी रोशनी सेम उसी तरह के जैसे कि वो बल्ब है, जैसे ये नॉर्मल पहले था उससे ज़्यादा ही रोशनी है इसकी, कम नहीं है। फ्रेंड्स, आप देख लीजिए फ्रेंड्स, बहुत ही कमाल की रोशनी दे रहा है। ठीक है फ्रेंड्स, अब मैं आपको दूसरा एलईडी बल्ब लगा के आपको दिखाता हूँ। ये फ्रेंड्स मैं आपको डायरेक्ट दिखाऊंगा क्योंकि आपको भरोसा हो जाए कि हाँ ये वर्क करती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो यहाँ पर मैं आपको दिखा देता हूँ। थोड़ा लाइट कम ज़्यादा हो रही क्योंकि फ्रेंड्स ये अपनी फ्लैश छोड़ता है, तो आप देख लीजिए, ये देखो। ठीक है ना फ्रेंड्स, इस तरीके से वर्क करता है। आप देख लीजिए इसकी कितनी कमाल की रोशनी है, तो आपको विश्वास हो जाएगा फ्रेंड्स ये एसी वोल्टेज से आप इसे नए जैसा बल्ब को बना सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, तो आशा करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा। वीडियो अच्छा लगा प्लीज़ यार वीडियो को लाइक करना, चैनल पर पहली बार तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय बाय।